आज हम बताएंगे दोस्तों ये प्रेशर प्लेट के बारे में। ये प्रेशर प्लेट दोस्तों जब भी लगाएं तो ये प्लेन वाला हिस्सा और ये मोटा वाला हिस्सा देख कर लगाएं। ये मोटा वाला हिस्सा नीचे जाएगा और ये प्लेन वाला हिस्सा ऊपर, तभी जाके आपका क्लच प्लेट ज़्यादा दिन तक चलेगा और बाइक पिकअप भी अच्छा बनाएगा। बहुत सारे मैकेनिक भाई करते क्या है, इस पर उल्टा सीधा नहीं देखते हैं, जिधर से मर्जी उधर से डाल देते हैं। तो ऐसा नहीं करना है दोस्तों।